Let's go. I gave you banana, cookies, and a juice, okay? Plants. Good morning. Good morning. Come, Andy. Hi. Let me take your shirt in the spider and go. You made this two bottoms are the eyes? Yes. And these are the teeth? White teeth? And there are... It's bean. Ambi school? Where is your eyes? Where is your nose? Where is your teeth? Where is your tongue? Where is your lip? Where is your ears? Ears. Very good. Where is your neck? Naked. Where is your tummy? Oh, tummy. Where is your hand? Hand. Where is your hair? Where is your head? Where is your toes? Where is your leg? Oh, you have a big leg. Hi, good morning friends. Welcome back to the channel. So, आशा करती हूँ कि आप सब अच्छे होंगे. तो आज मैं आपके लिए कुछ दिवाली शॉपिंग ब्लॉग लाई हूँ, जो कि मैं कुछ ड्रेस वगैरह बच्चों का और मेरा वो सब अमेज़न से लाई हूँ और कुछ इंडिया ग्रॉसरी स्टोर से लाई हूँ. तो वो वाला मैं आपके साथ शेयर करूँगी इस ब्लॉग में. और चलिए, आज बहुत ठंड है तो इसीलिए मैं सोची कि थोड़ा सा गर्म गर्म नूडल्स खाया जाए और उसके साथ टमेटो सॉस. तो आप लोगों को कितने जन को पसंद है नूडल्स खाना, जरूर मुझे बताइएगा. किसी नल मामा पड़े होगा. यू वांट मामा विल गो देन गिव किसी. अदरवाइज मामा विल गो. मामा पड़े हो पहले किसी दे. किसी दे बोले मामा पड़े हो. किसी थैंक यू. नो दैटी शिली. हैप्पी बर्थडे. हैप्पी बर्थडे दी शिली. हैप्पी बर्थडे दी शिली. हैप्पी बर्थडे. हैप्पी बर्थडे. हैप्पी बर्थडे. Happy birthday, Dishli. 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 Dishli ki? Anna. Anna. Okay. Ban. Bandhvi? Ya. Chitti tar dhari phas taro. Chitti tar dharla par bandhvi na. Kei jo chutti. Dishli, you have a long hair, Dishli. I can't hold it. It's so long. Wait. Dekha. Okay. Happy? Hi. Bindi? Hi. Akhire? Close kar. A hug, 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 hug. A big hug, big hug. Big hug. No, big hug. I want a big hug.
Sarama, nail polish lagaibo? Nail polish? Yeah. Who is best, Dada or Mama? Mama. Mama, who is bad boy, Dada or Mama? Mama. Okay. Now, who is good girl, Dada or Mama? Mama. Dishli, Mama will go to monster. Yeah. Yeah. Mama will go? Okay, bye, Dishli. I'm going to monster. Bye. Bye. You only said to call the monster for khujwa. Okay, call bye, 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 bye. Kill it? Bye, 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 bye. Bye, bye. Where is Dada? Dada's in the office. How you know that? I don't know. How you know that Dada is in office? There we go. Because he went to work there. How you know that he went to work there? Because he needs to work there. Why he needs to work? He needs to get the coins, more coins, so we can go to the Disneyland. He will get more coins so that he will go to Disneyland. Oh, that's it. Dada went to office to work. Yeah. Oh, you are so intelligent, aren't we? Thank you. Chodat. Okay. Chodat. Start coloring, okay? I did it. Good job. Well, what color? Color it. I want to use this green. Okay. I think I'll use this one. Mm-hmm. Like in... That's orange. Oops. Oh no. Oh no. Cut the color. Cut the color. Ah! इंडियन ग्रोसरी से लाई हूँ ये जो दिया है वैसा प्लेन वाला भी था जो डेकोरेशन विदाउट डेकोरेशन वो भी उतना ही था $4 का 3.99 तो ये डेकोरेशन वाला भी वही था तो इसीलिए मैं दो डेकोरेशन का वैसा और अच्छा कलरफुल है दिवाली लाइटेड कलरफुल रहता तो अच्छा लगता है तो इसीलिए मैं इसमें 6 पीसेस है सो 12 सो ये 3.99 एक को है एक सेट को इसके बाद ये मुझे अच्छा लगा तो ये पॉट की तरह है तो ये रहा 2.99 $3 का और इसका डिज़ाइन मुझे अच्छा लगा घर में रख सकते हैं दिया जला के तो उसमें एक पॉट दिया है तो लास्ट ईयर का भी मेरे पास वैसा ही कुछ डिज़ाइन है उसके अंदर कैंडल रखे थे तो ये वाला शायद उसके अंदर ही कैंडल रखे हैं छोटा वाला जो पॉट करके तो ये वाला बहुत प्यारा लगा इसलिए ये वाला लाई हूँ ये वाला भी बहुत ही सुंदर लगा प्यारा सा था उसके प्लेट जैसा एक है और पॉट है उसके अंदर कैंडल है ये भी 2.99 का है तो ये भी अच्छा लगा मुझे दिवाली के टाइम में जब निकालूंगी आपके साथ दिखाऊंगी तब अब नहीं निकाल रही हूँ ये स्वस्तिक केक था तो मुझे अच्छा लगा ये वाला बाहर लगा सकते हैं या फिर मंदिर में लगा सकते हैं तो मुझे अच्छा लगा ये वाला तो अभी वो ये रहा $6 5.99 का है पता नहीं ये इंडिया में कितना आता होगा वो तो यहाँ से तो ऑफकोर्स कम ही आया होगा बट यहाँ पर जो जैसे कि मैं बोली कि शिपिंग चार्ज ऐसा कुछ रहता है तो इसीलिए तो मुझे अच्छा लगा ये वाला तो इसीलिए मैं लाई हूँ 3 कलर्स लाई हूँ जो कि इसका अभी 2.29 है एक को 2.29 सो मैं 3 कलर्स लाती हूँ हमेशा 3 ही कलर लाती हूँ लास्ट टाइम आई थिंक पर्पल की जगह मैं ग्रीन लाई थी इस बार रेड येलो और पर्पल लाई हूँ और मेरे पास वो है जहाँ पे हम रंगोली करते हैं वो है लास्ट ईयर में लाई थी छोटा और बड़ा वाला तो क्योंकि मुझे रंगोली बनाना वैसा नहीं आता इससे स्पेशली मुझे नहीं आता है
तो वही मैं यूज करके बना लेती हूँ। सबसे ज्यादा मुझे ये वाला अच्छा लगा, देखेंगे तो ये वाला मुझे अच्छा लगा। इसका प्राइस $2 है, 11.99, तो $12 का है। जैसे कि लैंप होता है और गांव वगैरह में वैसा रहता है, पहले से ही डेकोरेशन किए हैं तो मुझे लगता है कि दिया अगर जलाएंगे तो वो खराब हो जाएगा। बस सजाने के लिए, घर सजाने के लिए है, देख के भी रखना पड़ेगा, बच्चों अगर हाथ लग जाएगा तो ये टूट जाएगा। तो ये वाला मुझे अच्छा लगा। तो अभी मैं आपको दिखाती हूँ जो मैं अमेज़न से लाई। मुझे बच्चों के लिए इंडियन कपड़े चाहिए थे, अभी तो इंडिया नहीं जा पा रहे हैं या फिर वो लोग भी यहाँ नहीं आ पा रहे हैं, और मुझे चाहिए था तो इसलिए सोचा कि जितना भी लगे बट आई वॉन्ट टू बाई फॉर दिवाली। सो ये जो ये देख रहे हैं ना, ये वाला मैं फ्लिपकार्ट में देखी थी, तो उसका रुपीज़ में 600 रुपीज़ था, तो यहाँ पे $24 था, 23.99, और बहुत ही प्यारा है, देख सकते हैं, मुझे बहुत ही अच्छा लगा। ये रेड कलर में है, एनवी के लिए लाई हूँ। इसका वर्क बहुत ही अच्छा है और इसका बहुत ही छोटा सा प्यारा सा है, देखिए अच्छा लगेगा वो, उसे तो बहुत ही अच्छा लगेगा पहनने से। अगर अभी उसे दिखा दूंगी ना वो बोलेगी मुझे अभी पहनना है, इसलिए छुपा के रखी हूँ। तो ये वाला सेम उसका बस चुनरी भी वैसे ही है, ब्लू कलर का ही है, बस उसका बॉर्डर रेड कलर की है और कुछ ये डिज़ाइन किया गया है। सो और भी ज़्यादा थे बहुत सारे, पर मुझे ये वाला पसंद आया, और मैं पहली बार जैसे कि ले रही थी तो पता नहीं है कैसा आएगा क्वालिटी वगैरह, तो इसलिए 23.99 था, इसलिए $24 में जनरली ड्रेस वैसा बच्चों का आ जाता है, अगर फ्रॉक्स वगैरह लाते हैं तो यहाँ से भी $20 प्लस में आ जाता है अच्छा वाला फ्रॉक, तो इसीलिए सोची कि वहाँ ऐसे ही $20 तो मैं लाती, तो इसीलिए मैं दोनों के लिए ये वाला लाई हूँ। ये भी वही सेम डिज़ाइन है, बस कलर ही उसका डिफरेंट है, जो कि मुझे बहुत ही प्यारा लगा। ये दिशली के लिए है, उसे भी पहनाऊंगी तो दोनों बहुत क्यूट लगेंगे। एक्चुअली गर्ल्स को जितना छोटी, जब स्पेशली जब छोटे होते हैं उन्हें सजाना अच्छा लगता है, वो बहुत ही क्यूट लगते हैं, तो इसलिए मैं मिस करना नहीं चाहती थी, इसलिए मैं ये वाला खरीद ली। देखते हैं जब इंडिया जाते हैं तब और कुछ लाएंगे। तो उसके बाद ये मेरी साड़ी दिखाती हूँ। एक साड़ी मैं लाई थी जो कि $19 था, सॉरी $29 थी, तो वो वाला मुझे अच्छा नहीं लगा, वो ब्लैक कलर का ही था, कुछ रेड कलर की हुई थी और वो आई थिंक सिफॉन था, पर वो जो ब्लैक था ना वो उतना क्लियरली विजिबल नहीं हो रहा था, थोड़ा सा शेडेड टाइप लग रहा था, तो इसीलिए सोची कि $29 दे के तो ला रही हूँ, अच्छा नहीं लग रहा है तो क्यों रखूँ, तो फिर से मैं और एक तो ऑर्डर की, क्योंकि अमेज़ॉन में ऐसे देखते हैं बहुत सारी प्राइजेस होते हैं और जो तो आपको बहुत ही अच्छा लगता है वो $100 प्लस हो जाता है, तो इतना मैं यहाँ पर ऑनलाइन शॉपिंग में स्पेंड नहीं करना चाहती थी, तो इसीलिए मुझे बस पहनना था कुछ अच्छा वाला, तो जो भी साड़ी मिल जाए मैं पहन लूँगी, पर अच्छा दिखना चाहिए। तो इसके बाद मुझे ये वाला अच्छा लगा, इसका मटेरियल मुझे पता नहीं है, इसे कौन सा मटेरियल कहते हैं मुझे वो वाला कुछ आइडिया नहीं होता है, मगर तो ऐसा उसका पैटर्न है, मैं आपको फोटो इस यहाँ पर शेयर कर लूँगी जो कि अमेज़ॉन में था। तो ये वाला मुझे अच्छा लगा, इसका डिज़ाइन मुझे अच्छा लगा स्पेशली, और बहुत ही लाइट वेट है पहनने के लिए, तो मुझे लाइट वेट ही अच्छा लगता है हल्का साड़ी, क्योंकि आप बच्चों के साथ हल्का साड़ी पहन सकते हो, तो इसीलिए। और उसका जो चुनरी का काम है ना, जो
आंचल का वो वाला मुझे अच्छा लगा। तो ये मैं लाई हूँ, ये रहा ये 17.99 डॉलर्स का, और मुझे ये वाला अच्छा लगा। इसका डिज़ाइन बहुत ही सिंपल है एंड शाइनिंग कर रहा था, मेरी ब्लैक साड़ी के साथ अच्छा लगेगा, इसीलिए सोच के लाई हूँ। तो आज मैं पहली बार ये पहन रही हूँ, ट्राई कर रही हूँ, तो ये कुछ ऐसा ही है। और आप और मुझे ऐसा नेकलेस पहनना अच्छा लगता है, थोड़ा सा यहाँ पे ये नेक के साथ रहे तो अच्छा लगता है मुझे। तो ये रहा, और उसके साथ में ये जो इयररिंग्स है ना, बहुत ही हल्का था, हल्का है ये छोटा सा। तो सोची कि ये और ब्लैक में ज़्यादा मैच करेगा, बिकॉज ब्लैक एंड वाइट कॉम्बिनेशन हमेशा अच्छा लगता है, और पर्ल की तरह है तो इसीलिए। उसका बहुत सारी कलर था, ये जैसा वाइट है वैसा ब्लू, पिंक, रेड, बहुत सारी ऑप्शन थी, पर मैं बहुत सोचने के बाद सोची कि वाइट ही ज़्यादा अच्छा लगेगा, तो इसलिए वो लाई हूँ। तो आप ज़रूर मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा सबसे ज़्यादा आपको क्या चीज़ अच्छी लगी। मेरा सबसे फेवरेट रहा मेरी बच्चों की ड्रेस, और ये जो ये वाला नया था और मुझे अच्छा लगा, प्यारा सा था, और इंडिया की फीलिंग आ रही थी, और दिवाली में तो अच्छा लगेगा ही। तो इसीलिए आप ज़रूर मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के बताइएगा, मुझे बहुत ही अच्छा लगेगा जान के। तो चलिए दोस्तों, आज के ब्लॉग में यही ख़त्म करती हूँ। आशा करती हूँ कि आज के ब्लॉग आप लोगों को पसंद आया होगा। इफ़ यू लाइक द ब्लॉग देन प्लीज़ डोंट फॉरगेट टू गिव अस अ थम्स अप, एंड इफ़ यू आर न्यू टू द चैनल देन प्लीज़ डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब टू द चैनल एंड स्टे कनेक्टेड विद आई एम दिशा फैमिली। ये छोटी सी फैमिली जितना बड़ा होगा उतना ही अच्छा लगेगा। सो कीप कनेक्टेड विद आस एंड स्टे हेल्दी, स्टे हैप्पी। हम लोग आपसे जल्दी मिलने आएंगे एक नए दिवाली ब्लॉग के साथ। सो टिल देन टेक केयर, गुड नाइट, बाय बाय।